फेंसिडिल DX सिरप एक खांसी और सर्दी में दी जाने वाली दवा है। यह सूखी खांसी ड्राई कॉफ में ज्यादा असरदार होती है। इसमें 3 मुख्य घटक होते हैं। डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड खांसी को कम करता है। क्लोरफेनिरामीन मेलिएट एलर्जी, छींक और नाक बहना कम करता है। फेनोलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड नाक की बंदी नेजल कंजेस्शन को खोलता है। मुख्य उपयोग: सूखी खांसी में राहत, गले की खराश में आराम, सर्दी और छींक में कमी, नाक बंद होने में राहत। फोला सावधानी, नींद या चक्कर ला सकता है। 12 साल से छोटे बच्चों को डॉक्टर की सलाह